करते थे, सब गूंगे हो गए ना। अगर मुझे मारने का इतना ही शौक है तो सामने आ। ओ मेरे मुन्ना, मेरे बाबा, सामने आ। अरे कोयला भी कभी कुछ बोला है का? पहाड़ कभी मुंह खोला है का? बोलने के लिए आवाज चाहिए। ये ससुरा आवाज कहां से लेके आएगा? ये तो बेचारा गूंगा है।